आप विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप लहसुन मतलब कि गार्लिक के 2-3 पीस को लेकर उसको स्लाइस करके एक साफ कपड़े में रोल करके अपने बच्चे के पाँव पे अगर लपेट कर सारी रात अगर रखते हैं तो बच्चे का सर्दी और कफ बहुत कम हो जाता है। बच्चे का जो सोल होता है वो एक बहुत अच्छा एब्जॉर्प्टिव सरफेस होता है, जिससे आप देखेंगे कि कुछ ही मिनटों में बच्चे के ब्रेथ में आप गार्लिक स्मेल कर सकते हो। गार्लिक में बहुत ज्यादा मात्रा में एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज होता है, जो बच्चे के कफ को और सर्दी को एकदम से कम कर देता है।